हेलो दोस्तों, किस किसने ये चीज़ खाई है? क्या है ये इसको बोलते हैं कटहल। जिसने खाई हो सब्जी, देखो कितने कटहल लगे हैं। देखो एक गिरा और ये देखो, और भी दिखाते हैं अभी। ये देखो कितने सारे कटहल लगे हुए हैं। किसने इसका सब्जी खाया है कमेंट करके बताओ, और वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। और ये यहीं पे हमारी गाड़ी चल रही है, ये देखो कितने सारे कटहल लगे हुए हैं इसमें। ये हमारी गाड़ी चलती हुई, ये उधर में गाड़ी चल रही है हमारी क्लास एंड ग्लोबल। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये माय न्यू चैनल है, ये देखो भाई, ये देखो ये लोग खिलाते हुए। और जिस किसी को भी बाइक सीखना हो या चलाना तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये क्लास आते हुए हमारी तरफ, ये देखो भाई, देखो भाई हम कितनी मेहनत करते हैं, कितनी सारी धूप में कितनी मेहनत करते हैं। ये देखो और लोग बोल गई पानी में बहुत अच्छी सफाई है, बहुत ही अच्छी सफाई है। उधर से ट्रैक्टर जाते हुए देखो भाई कितना सुंदर मकान बना हुआ है, कितने अच्छे अच्छे मकान हैं यहाँ पे। देखो भाई, ये देखो ये आंध्र प्रदेश है।